नमस्ते दोस्तों, मैं हूं शकीर, दिल्ली का सीसीटीवी बायोमेट्रिक एक्सपर्ट। आज देखिए सीसीटीवी, बायोमेट्रिक और डोर लॉक का कंप्लीट ऑफिस सिक्योरिटी इंटीग्रेशन। पहला स्टेप, सीसीटीवी कैमरा कनेक्ट करें। शाकिर का प्रो टिप, पावर और लैन दोनों चेक करें। दूसरा, बायोमेट्रिक अटेंडेंस मशीन, पोर्ट कॉम 3 कनेक्ट करें। फिंगरप्रिंट टेस्ट रेडी। तीसरा, मैग्नेटिक लॉक वायरिंग, रेड वायर प्लस 12 वोल्ट, ब्लैक वायर ग्राउंड, पुश बटन के साथ पैरेलल। शाकिर का मैजिक, फिंगरप्रिंट, सीसीटीवी रिकॉर्ड, डोर ओपन, सब ऑटोमेटिक। लाइव डेमो, सीसीटीवी कैप्चर हो गया, डोर खुल गया, परफेक्ट। बोनस, EPBX कॉलर आईडी भी इंटीग्रेट। कंप्लीट ऑफिस सॉल्यूशन। लाइक करो, सब्सक्राइब। शकीर सिक्योरिटी टेक। नेक्स्ट वीडियो, वाईफाई कैमरा सेटअप। कमेंट में बताओ आपकी प्रॉब्लम क्या है। शकीर टेक, दिल्लीज नंबर 1 सिक्योरिटी इंस्टॉलर।